नशरियात हमारी बानवान शान हुसैन जारी है। उलमाए कराम हमारे साथ हैं और जनाब कारी मोहसिन साहब हमारे साथ हैं। क़िबला मुफ्ती सुहेल हमदी साहब बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया। जनाब अल्लामा मोहम्मद रज़ा दौदानी साहब तशरीफ़ फरमाएं। अगर इजाज़त है तो मैं चाहता हूँ इमाम आली मकाम के ही इन्हीं अयाम इन्हीं सातों से मुतालिक जो कलाम है जो हमारे भाई ज़ुल्फ़िकार हुसैनी साहब पढ़ा करते थे और हम बड़े इश्तियाक से सुनते थे, उन्होंने कारी मोहसिन साहब से हमने गुजारिश की हमें वो कलाम सुना सकेंगे, फिर गुफ्तगू करते हैं। सब सुना आया ना होगा इस तरह हुस्न शबाब रेत पर सुनो शबाब रेत पर आया न हो गई इस तरह सुनो शबाब रेत पर आया न हो शबाब रेत पर गुलशन फातिमा के थे सारे गुलाब रेत पर गुलशन फातिमा सारे गुलाब रेत पर जाने बतून के सिवा कोई नहीं खिला कतरा आप के बगैर इतने गुलाब रेत पर कतरा आप के बगैर इतने गुलाब रेत पर प्यासा हुसैन को कहूँ इतना तो बेअदब नहीं मैं प्यासा हुसैन को कहूँ इतना तो बेअदब नहीं लम्से लबे हुसैन को तरसा है आप रेत पर लम्से लबे हुसैन को तरसा है आप रेत पर इश्क में क्या
चाहिए इश्क में क्या लुटाइए, इश्क में क्या बचाइए, आले नबी ने लिखे जितने सवाल इश्क ने आले रसूल से किए, जितने सवाल इश्क ने आले रसूल से जिसने लिया यूं ही लिया अपना खिताब रेत पर, जिसने लिया यूं ही लिया अपना खिताब रेत पर, आले नबी का काम था, आले नबी कर गए, आले नबी का काम था, आले नबी कर गए, कोई ना लिख सका अदीब ऐसी किताब रेत पर, कोई ना लिख सका जज़ाकअल्लाह। अच्छा क़िबला मुफ्ती सुहेल साहब, ये इस कलाम के बाद जो एक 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 समा बन गया है, तो मेरा जी चाहता है मैं इसी मुतालिक सवाल करूं कि इस वाक़े के दायरे बहुत सारे पहलू, बहुत सारे एंगल हैं। मैं कभी इस पहलू पे सोचता हूं तो मुझे बड़ा एक एक बहुत ज़्यादा कर्मनाक महसूस होता है। उस्मान से फरमाइएगा कि
خاتون جنت سلام اللہ علیہا کہ جن کا نام لیتے ہوئے بھی انسان کی زبان ذرا کانپتی ہے کہ میں ادب آداب کے تقاضے کہیں فراموش نہ ہو جائیں، کہیں بے ادبی نہ ہو جائیں. تو یہ اور ایک ماں کو معلوم ہو کہ اس کا بیٹا زندہ ہے، یقین ہو کہ خیریت سے ہے، اور کچھ دیر نظروں سے اوجھل ہو اور وقت مقررہ سے 20 منٹ لیٹ ہو جائے، تو ماں کی کیفیت عجیب ہوتی ہے. اب یہاں کربلا میں گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر. تو یہ ہم خاتون جنت جن کے مناقب ہم پڑھتے ہیں، جن کی فضیلت سنتے ہیں، ذرا اس عنوان سے بھی بتائے گا کہ یہ جو ایام ہیں، یہ جو لمحات ہیں، ان کے قلب پہ کیا بیتتی ہوگی کہ ایک ماں اور ماں کون خاتون جنت سیدت النساء العالمین اور ان کے سارے گلاب ریت پر کربلا کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. بڑا ہی ایک دردناک مرحلہ ہوتا ہے کہ جب ان ایام میں یہ تذکرہ شہادت ہوتا ہے. اچھا، ایک عام ماں باپ جو ہوتے ہیں نا، اگر ان کے بہت سارے بچے بچیاں ہیں، ٹھیک ہے نا، ان میں سے بھی کوئی لمحہ برابر بھی غائب ہو جائے تو دونوں کو چین نہیں آتا. جی ہاں، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو بچائے. جو اپنی اولاد سے بہت زیادہ محبت نہیں بھی کرتے لیکن اگر انہیں پتہ لگ جائے کہ آپ کا فلاں بچہ باہر نکلا ہے، ابھی تک واپس نہیں آیا، وہ بھی بے چین ہو کر سارے کام چھوڑ کر اٹھ کر بھاگتے ہوئے باہر آتے ہیں اور آ کر اپنے بچے کو تلاش کرتے ہیں. اور یہاں پر معاملہ بالکل عجیب و غریب ہے. سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھ لیجئے. آپ نے کہا نا کہ ہماری زبانیں اس قابل نہیں کہ ہم دھڑلے سے ان کا نام لیں. جہاں پر احادیث کریمہ میں نام آتا ہے وہاں نام لینا مجبوری ہے، ورنہ سیدہ خاتون جنت آئے آئے حضور نبی کریم علیہ السلام کے جگر کا ٹکڑا. اللہ اللہ، تو یہاں پر معاملہ بالکل عجیب و غریب. اور نام کی وہ کیفیت ہوتی ہے کہ انسان کی نظریں نیچی ہو جائیں، بس نظریں جھک جائیں، انسان ایک عجیب کیفیت. اور یہاں سیدنا مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ دونوں ٹوٹ کر اپنے بچوں سے محبت کرنے والے ہیں. اچھا، یہاں محبت کے الگ پیمانے ہیں. ماں بھی محبت کرنے والی، باپ بھی محبت کرنے والا، اور سب سے بڑھ کر نانا بھی محبت کرنے والا. اچھا، باپ امام الاولیاء، اللہ اللہ، اور ماں جو ہے سیدہ خاتون جنت، جنتی خواتین کی سردار، اور نانا جو ہے امام الانبیاء. اچھا، یہ بات نہیں کہ یہ واقعہ اچانک ہوا اور کسی کو کانوں کان خبر نہیں تھی. آپ احادیث کریمہ روایت اٹھا کر دیکھیں، اب اس کے ٹیکنیکل طریقے سے اسے آپ جو کچھ بھی کہیں، لیکن روایات موجود ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علم میں ہے کہ میرا یہ نواسا شہید کر دیا جائے گا. اور بارہا بارہا اس کا تذکرہ میرے مصطفیٰ نے فرمایا. مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ مقام کربلا سے گزر رہے ہیں تو ساتھ والوں سے کہا کہ یہاں رک جاؤ. اللہ، اور باقاعدہ بتایا کہ خیمے یہاں لگیں گے، شہادتیں یہاں پر ہوں گی. سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کے علم میں ہے. اور حیرت کی بات ہے کہ ان میں سے کوئی بھی اگر دعا کرے، علامہ صاحب، ان کی دعا رد ہو جائے. ان میں سے کسی ایک نے بھی دعا نہیں کی کہ مولا میرے بچے کو بچا لے. میرے مصطفیٰ نے یہ دعا نہیں فرمائی کہ مولا میرے نواسے کو، میرے بچے کو بچا لے. اس پر یہ شہادت نہ آنے پائے، یہ مصائب نہ آنے پائے. کسی نے دعا نہیں کی، بلکہ ہر ایک نے میرے حسین کو تیار کیا، میرے حسین کو تیار کیا ہے. اور شہادت کے لیے باقاعدہ آپ کو تیار کیا گیا. اس سے اندازہ لگائیں کہ سیدہ خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس کبھی امام حسن امام حسین ہوتے اور روتے تو میرے مصطفیٰ علیہ السلام کو آواز آتی نا، تو بھاگتے ہوئے تشریف لاتے، جلدی میں تشریف لاتے اور فرماتے کہ انہیں رونے نہ دیا کرو، انہیں رونے نہ دیا کرو کہ یہ روتے ہیں تو میں پریشان ہو جاتا ہوں. پھر آپ اس مرحلے کو دیکھیں، اس مرحلے کو دیکھیں کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ خواب میں دیکھتی ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حالت کیسی عجیب و غریب ہو رہی ہے اور فرماتے ہیں کہ میں میدان کربلا سے ہوتا ہوا آیا ہوں. پھر اس کے علاوہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ خواب
कि जिसमें आका अलैहि सलातो वसलाम को ख्वाब में इसी आशूरा के दिन परेशान देखा गया, तो ये आप देखें कि कितने परेशान कि मैं वहीं से आ रहा हूँ। तो जिन्होंने अपनी हयात तय्यबा में इतनी मोहब्बत की हो और उसके बाद जब उनके नवासी के गर्दन पर इस तरह छुरी चल रही हो और पूरी आल इसमें शहादत का जाम पी रही हो, तो उन पर क्या बीती होगी। और मैं यहाँ पर ये भी कहूँगा कि जो कहते हैं ना कि ये दो शहजादों की जंग थी, जी दो शहजादों की जंग थी, ये दो शहजादों की जंग नहीं थी। एक तो था शहजादा और एक इस उम्मत का नासूर था जिसे यजीद कहते हैं। कितने मारके हुए, मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन का मारका हुआ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमरूद का हुआ, तालूत का जालूत का हुआ, जिसका जिक्र कुरान करीम में है। लेकिन ये मारका हक को बातिल वो मारका था कि इसके बाद से जब भी बातिल आता है तो यजीदियत का लेबल उस पर लगता है, और जब भी कोई हुसैन का मानने वाला हक का प्रचार करने वाला उठता है तो कहते हैं कि ये इमाम हुसैन का पैरोकार है। सुभान अल्लाह, क्या कहने, क्या कहने। करबला जंग है अगर दो शाहजादों की, कलम में दम है तो लिखो हुसैन हार गया। अगर इतना ही मामला, एक सादा सा मामला है। तो क़िबला दाउदानी साहब, अब ये सारे मसाइब सही, अब इसी कलाम में बार बार आया ना वो अदीब शाहीपुरी साहब के क्या कहने हैं, इश्क में क्या बचाइए, इश्क में क्या लुटाइए, आले नबी ने लिख दिया सारा निसाब रेत पर। आले नबी का काम था, आले नबी ही कर सके, कोई ना लिख सका अदीब ऐसी किताब रेत पर। तो अगर मैं ये सवाल पूछूँ ओवर सिम्प्लीफाई करके कि ये सब क्यों सहा, तो क्या जवाब ये अतात खुदा इश्क, इश्क की मंजिल थी है कि वो कि इस हद तक सब कबूल किया कि बस ठीक है अल्लाह की रज़ा। रहमान रहीम, सबसे पहले तो मैं यकीन जानिए कि इस कलाम की तारीफ़ और तौसीफ़ किए बगैर रह नहीं सकता। जो उसके अल्फाज हैं, जो उसकी तर्ज है, और जिस तरीके से हमारे भाई ने इसको पढ़ा और जिस तरह से ग़ालिबन ज़ुल्फ़िकार हुसैन साहब ने जिसको पढ़ा, कमाल है वाकई। इस अदीब रायपुरी साहब, ज़ुल्फ़िकार भाई, मोहसिन भाई सब, और जैसा कि मुफ्ती साहब ने भी इरशाद फरमाया कि नस्बतों ही को अगर आप फ़कत देखें तो उसके बाद समझ में आता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को किसी ख़ास मकसद के लिए तैयार किया गया था, वरना तो ज़ाहिर है कि बहुत आसान था कि परवरदिगार आलम की बारगाह में हाथों को बुलंद करके फ़कत दुआ मांग ली जाती तो ये मामला ख़त्म हो जाता, लेकिन नहीं, परवरदिगार भी किसी का इंतखाब करता है तो हिकमत की वजह से करता है। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहन व आला इब्राहिम व आला इमरान अलल आलमीन, यकीनन अल्लाह ने चुन लिया आदम को, नूह को, आले इब्राहिम को। आले इब्राहिम ही के तसलसल में हुजूर भी हैं और आले मोहम्मद भी हैं। वह आला इमरान अलल आलमीन, और आले इमरान को आलमीन पर। तो ये इंतखाब ज़ाहिर है कि किसी वजह से हुआ है ना। अगर आप किसी को अपना सफ़ीर मुकर्रर करते हैं तो उस सफ़ीर के ज़िम्मे पर कोई काम होता है कि जैसे उसने अंजाम देना होता है, और उसकी सफारत का तकाजा ये होता है कि रास्ते की सहूबतों को भी बर्दाश्त करें मगर वो पैगाम जो पहुँचाना है वो पहुँचाए। सही है, बिल्कुल उसी तरीके से अगर पैगंबर अकरम ये कह रहे हैं कि हुसैन मिन्नी वाना मिन हुसैन, कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ, तो इसका मतलब ये है कि कोई पैगाम हुसैन के ज़िम्मे पर है, जो पैगंबर अकरम की तरफ से एक टास्क है जो एंट्रस्ट किया गया है, इन्फोर्स किया गया है, और जिसको हुसैन मज़लूम ने आगे देना है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब निकलते हैं मदीना मुनव्वरा से, तो उस मौके पर एक अपना डॉक्यूमेंट उन्होंने रिकॉर्ड करवाया है जनाब मोहम्मद हनफिया जो उनके भाई थे और उनके पास, और उन्होंने उस दस्तावेज़ को लिखवाया। उसके अंदर जो जुमले हैं वो ये है कि इन्नी लम अखरुज अशरम वला बतेरा वला मुफसिद वला ज़ालिमा, कि मैं जो निकल रहा हूँ शर्र फसाद के लिए नहीं निकल रहा, इन्नमा खरजतु लितलबिल इस्लाह फी उम्मत जद्दी, मेरा निकलने का मकसद ये है कि मैं अपने जद की उम्मत की इस्लाह करना चाहता हूँ। उरीदु अन आमुरा बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर, कि मैं अमर बिल मारूफ कर रहा हूँ और मैं नहीं अनिल मुनकर कर रहा हूँ। वह असीरो बसीरत जद्दी व अभी अली इब्न अबी तालिब, और ये मेरा रास्ता वही रास्ता है जो मेरे जद मुस्तफ़ा का रास्ता था और जो मेरे बाबा अली मुर्तज़ा का रास्ता था। तो उसके बाद चॉइस तो लोगों की है कि अगर वो चाहें तो हक़ को कबूल करें, चाहे तो हक़ को कबूल ना करें। वमा अल रसूल अल बलागुल मुबीन, रसूल की जिम्मेदारी इससे ज़्यादा कुछ नहीं, इब्लाग कर दे, तो पैगाम को साफ साफ पहुँचा दे। तो ये तो नहीं होगा कि कान से पकड़ कर किसी को रास्ते पर ले आया जाए, जादा हक पर ले आया जाए, सिरात मुस्तकीम पर लाया जाए। पैगाम पहुँचाना जिम्मेदारी थी, और जिस शान से पैगाम पहुँचाया वो सबके सामने है। सही है कि आप सारी चीज़ें देख लें कि क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा। यानि मामला जब इस नहज पर पहुँच जाए तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वो जुमला है कि इन दई इबन दई कद रकज़नी बैनस नतैन बैनसिल्ला व ज़िल्ला वाहिहात मिन नज़िल्ला। इमाम फरमाते हैं कि इसने मुझे दो चीज़ों के दरमियान एक चॉइस दिए, तो क्या दिए, बैनसिल्ला व ज़िल्ला, कि या मैं ज़िल्लत का तौक अपने गले में पहन लूँ और या मैं शहादत को कबूल कर लूँ। वाहिहात मिन नज़िल्ला, और हमसे ज़िल्लत दूर है। अब आप नोट कीजिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि नतीजा क्या निकलेगा, कत्ल,
नतीजा क्या निकलेगा? पामाली। नतीजा क्या निकलेगा? असीरी बीवियों की। नतीजा क्या निकलेगा कि सर काट कर नूह के नेजा पर बुलंद कर दिया जाएगा। तुम अगर ये समझते हो कि ये जिल्लत है तो खुदा की राह में अगर ये सब कुछ किया जाए तो हयात में न जिल्ला, इज्जतें सारी परवरदिगार आलम के लिए है। तो खुदा की राह में अगर एक इंसान शहीद होता है तो जकरिया शहीद होने के बाद नऊज़ुबिल्लाह जलील नहीं हुए, याहिया अलैहिस्सलाम शहीद होने के बाद नऊज़ुबिल्लाह जलील नहीं हुए। उनकी इज्जत ये है कि ला तहसबन्न अल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता, कि गुमान भी ना करना कि जो राह खुदा में कत्ल कर दिए गए ये कुश्तगान राह खुदा मुर्दा नहीं है। मुर्दा समझना भी नहीं, मुर्दा कहना भी नहीं, बल अहयाउन, बल्कि ये जिंदा है। इन रब्बिहिम युरज़कून, और अपने रब के पास रिस्क पा रहे हैं। सुभान। और जज़ाकअल्लाह। और क़िबला, आखिर में ये बताइएगा कि जहाँ से इस वाक़े का मतलब बज़ाहिर एक आगाज़ होता है, वैसे ज़ाहिर कि जब के यज़ीद तख्त बैठता है और अब कहता है कि भाई नुमाइंदों को भेजा कि जाके कहो बैत कर ले मेरी, और फिर इमाम अली मकाम इनकार करते हैं। मैं अगर आसान अल्फाज में समझने के लिए पूछूं कि भाई बैत करना ऐसा क्या बड़ा सवाल था कि जिसकी वजह से इमाम ने ये गवारा किया, ये सब कुछ कि ये सब कुछ होता है लेकिन बैत नहीं हो सकती। यानी क्या बैत का मतलब सादा अल्फाज में फिर ये था कि वो ये कह रहा था कि मेरा जो मैं अपना ब्रांड ऑफ इस्लाम नाफिज तो करूँगा जो करना करूँगा, और आप इसको ऑफिशियली इंडोर्स भी करेंगे, इसे इस्लाम है। इसलिए इतना बड़ा मामला था कि इमाम अली मकाम ने कहा कि ये नहीं हो सकता, इसके बदले फिर 6 माह के अलीगढ़ की भी कुर्बानी है तो वो हो जाएगी, ये काम नहीं होगा। बैत ऐसा क्या मामला था? देखें, जब कोई हाकिम बन जाता है और वो फिर लोगों से बेयत लेता है ना, तो आम लोगों की बेयत भी ये होती है कि अब इसकी इताअत करनी है। सही है। अच्छा, आम लोगों की बेयत इतना माना नहीं रखती, लेकिन जब जिसका मर्तबा एक हो, जिसको दुनिया मानती हो, अगर वो बेयत कर ले तो इसका मतलब ये कि ये हाकिम वक्त बिल्कुल सही है। ठीक है ना, इंडोर्समेंट है। जी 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 जी। अब जो इस्लाम वो राइज करना चाहता था कि जिसमें यूँ समझ लें कि हर किस्म की आज़ादी, यानी यहाँ तक के मुहर्रमात से निकाह को आम किया जा रहा था, शराब नोशी, ये ज़िल्लत और रुस्वाइयाँ, ये फोहाशी और यानी ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर, मक्का मुकर्रमा पर चढ़ाई की गई, मदीना मुनव्वरा की मस्जिद नबवी कि जहाँ से सदाएँ अजानों की सदाएँ बुलंद होती थीं वो 3 रोज़ तक बंद रही, यहाँ तक कि सईद बिन मुसय्यिब रदी अल्लाह तआला कहते हैं कि मैं दीवाना बनकर वहाँ पर रहा तो जब अजान का वक्त आया करता था तो मैं खुद अपने कानों से सुनता था कि मज़ार नबी से अजान की आवाज़ आया करती। वहाँ पर घोड़ों को बांधा गया। अच्छा, फिर आप देखें कि हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला जो राजदार मुस्तफ़ा हैं वो ये दुआ करते हैं कि ए अल्लाह मुझे 60 सन हिजरी से बचाना, मैं पनाह मांगता हूँ, और 59 सन हिजरी में आपका विसाल हुआ। हज़रत हंजला रदी अल्लाह ताला अन्हो जो ग़सीलुल मलाइका हैं उनके साहबजादे कहते हैं कि हमें यजीद की फसादकारियों पर इतना खौफ हुआ कि हमें इस बात का ख़तरा रहता था कि कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला आसमान से बतौर अजाब हम पर पत्थरों की बारिश ना फरमा दे। अब ये रिवायत काफ़ी है, ठीक है ना। अच्छा, इमाम हुसैन के सामने दो रास्ते थे, या तो आप रुख्सत कबूल फरमाते और दिल में बुरा जानते हुए आप बज़ाहिर उसकी बात को मान लेते, ठीक है, और उसमें दुनिया का ऐश भी आपका मुंतजर था, हर किस्म की यानी आपको ऑफर थी, ठीक है, हर कोई बात आपकी मानता, और दूसरा रास्ता था आपका रास्ते अजीमत कि जो पुरखतर रास्ता था, ना मानने का रास्ता था, तो आपने मौका रुख्सत को इख्तियार नहीं फरमाया बल्कि आपने अजीमत का रास्ता इख्तियार फरमाया। क्यों? कि अगर आप रुख्सत इख्तियार फरमाते और उसकी बेयत कर लेते तो याद रखना कि बातिल दुई पसंद है, हक ला शरीक, शिरकत मियानो मियानाए हक को बातिल ना कर कबूल। ये 2 कश्तियों का सवार नहीं चलता, एक कश्ती का सवार होना पड़ता है। हक ला तो शरीक जी, वाँ, वाँ। तो आपने अजीमत को इख्तियार फरमाया, अगर आप बेयत कर लेते तो ता कयामत कोई बातिल आता तो उसके सामने हक का प्रचार करने वाला कोई ना होता, कोई खड़ा भी होता उसे मिसाल दी जाती भाई कि भाई नवासे रसूल के सामने जब वो नहीं खड़े हुए तो तुम कौन होते हो। लेकिन आज आप देखें कि एक ट्रेंड सेट हो चुका है कि जब भी खुदा ना खास्ता बातिल आएगा कोई भी इमाम हुसैन का पैरोकार खड़ा हो जाएगा कि मेरे इमाम ने जब बर्दाश्त नहीं किया तो मैं भी उनका पैरोकार हूं, तो मैं भी अपने अंदाज से बातिल के खिलाफ लगा रहूंगा। और मैं यहां पर आखिरी बात करना चाहूंगा कि मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने बड़ी प्यारी बात फरमाई, हुसैन उम्मीनी वाना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे है मैं हुसैन से हूं।
भाई बाप जब कहे, नाना दादा कहे कि ये मुझसे है तो बात समझ में आती है, लेकिन वो कहे कि मैं से हूँ, हाँ, तो कल मैं तौहीद है तेरी शहादत ए हुसैन, तू ना होता तो ना रह जाती सदाकत ए हुसैन। फिर ये फरमाया कि तेरी कुर्बानी ने जिंदा कर दिया इस्लाम को, परचम इस्लाम रहेगा ता अबद तेरी तेरी बदौलत ए हुसैन। कि हुसैन मिन्नी वाना मिन हुसैन, के एक वक्त ऐसा आएगा हुसैन हाँ। तो मुझसे है, लेकिन इसकी कुर्बानी इतनी रोशन होगी कि ता कयामत इसी कुर्बानी की बदौलत इस्लाम जिंदा रहेगा। सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। और फिर इस्तियारा बन जाएगा, फिर कहा जाएगा कि बातिल के सामने जो झुकाए ना अपना सर, समझो कि उसके जहन का मालिक हुसैन है। एक वक्फे के बाद हाजिर होते हैं इंशाल्लाह।